हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन कोरमा। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। आज बनाएंगे चिकन कोरमा। चिकन कोरमा के लिए सामान जो चाहिए वो ये है: आधा किलो चिकन, आधा किलो प्याज कटा हुआ, तेल, मिर्च पाउडर, दही, टमाटो पेस्ट, धनिया पाउडर, अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट, जीरा और काली मिर्च का पेस्ट, हल्दी पाउडर। इसमें खड़े मसाले हैं जो पीसेंगे: बादाम, दालचीनी, चना भुना हुआ, जायफल, जावित्री, 2 लौंग, 2 इलायची बड़ी, छोटी इलायची और लौंग, तेजपत्ता, नारियल और नींबू। अब इसको मैरिनेट करके करीब 1-1.5 घंटे के लिए हम रखेंगे, जिसमें डालेंगे दही, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा जीरा और काली मिर्च पाउडर, लहसुन, अदरक और प्याज का थोड़ा सा पेस्ट डालेंगे। अब इसमें डालेंगे थोड़ा नमक, थोड़ा ही डालेंगे, हमें सालन में भी डालना है, मसाले में। अब इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। अभी हमारा मैरिनेट हो चुका है। अब इसे हम ढक के 1 घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। अब चिकन कोरमा के लिए मसाला तैयार कर ले रहे हैं। इसमें डालेंगे तेल, 200 ग्राम तक तेल है। अब हमारा तेल गर्म होने के बाद डालेंगे, तेल गरम हो गया है, उसमें डालेंगे तेज पत्ता, फिर डाल देंगे प्याज, पूरा ही प्याज डाल देंगे भूनने के लिए। अब इसको लाल होने तक भून लेंगे। अब हमारा प्याज जल्दी से भून जाए उसके लिए इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। हमें ध्यान रखना है हमारे चिकन में भी नमक पड़ा हुआ है। अब हमारा प्याज ब्राउन हो चुका है, जैसा चाहिए। अब इसमें पिसा हुआ प्याज डालेंगे। इसको थोड़ा सा भून लेंगे।
डालेंगे टमाटर पिसा हुआ, और लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, जीरा और काली मिर्च, और धनिया। इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसमें डालेंगे वो जो ड्राई फ्रूट साबुत था और गरम मसाला, उसका पेस्ट बना ली हूँ पीस के। अब इसको डाल देंगे इसमें। यही कोरमे में मेन होता है। अब इसको सही से मिला के और ढक देंगे, और ढक के थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, जो सही से हमारा मसाला भुन जाए। अब इसको भुनने के लिए इसे ढक देंगे थोड़ी देर के लिए, करीब 10 मिनट के लिए। अब हमारा गोश्त मैरिनेट हो चुका है। अब इसे मसाले में डालेंगे। अब इधर मसाला भी हमारा बन चुका है। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब इसमें डालेंगे नींबू, नींबू हम आधा ही डालेंगे क्योंकि हम इसमें दही भी है। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें डालेंगे चिकन जो मैं मैरिनेट के लिए रखी थी। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसको ढक के धीमी आंच पे छोड़ देंगे। धीरे धीरे पकेगा। धीमी आंच पे पकने से टेस्ट अच्छा होता है। अब चिकन को चेक करते हैं। अब चिकन देखिए कितना अच्छा कलर आया है, और इसको थोड़ा और भूनेंगे। देखिए एकदम पक चुका है, जैसे ये अलग अलग हो रहा है। ये देखिए
इसको ज़्यादा नहीं चलाएंगे, नहीं तो ये टूटेगा। इसको बस थोड़ा सा और भूनेंगे। देखिए हमारा मसाला कितना अच्छा भून चुका है। देखिए ऐसे तेल अलग हो जाए तो समझ लीजिए कि मसाला भून चुका है। और कलर भी कितना प्यारा आया है। अब हमारा चिकन भुन चुका है, हम इसको ऐसे ही उतारेंगे, इसमें पानी नहीं डालेंगे। अगर आप लोग चाहें तो थोड़ा पानी डाल सकते हैं, इसका ग्रेवी गाढ़ा ही होता है। इसे हम ऐसे ही उतार लेंगे। गैस को बंद कर देंगे। इसको गैस से उतार लेंगे। अब चिकन हमारा सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। अब इसे हम निकालेंगे। ये देखिए कितना अच्छा चिकन कोरमा रेडी है। अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में लिख के बताएं।